तो बाइक चलाते समय सबसे ज़्यादा चैन के अंदर आवाज़ आती है, करड़ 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 कंटिन्यू आती रहती है। जबकि आप चेक करेंगे, चैन सेट देखते हैं तो चैन सेट बिल्कुल सही होता है, न्यू कंडीशन होती है और चैन भी हम टाइट करवा लेते हैं टाइम पर, फिर भी चैन की आवाज़ जाती ही नहीं है। तो उस कंडीशन में आपको क्या चीज़ चेक कर लेनी है, तो सामने दोस्तों जो फ्रंट स्पॉकेट होता है, ये चीज़ आपको एक बार चेक कर लेना है, क्योंकि इसके जो टीथ होते हैं वो मुड़ जाते हैं, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। और न्यू कैसी होती है गिरारी, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, न्यू गिरारी इस तरह की होती है, टीथ बिल्कुल सीधे रहेंगे और इसके मुड़ चुके हैं। तो इसकी वजह से सबसे ज़्यादा आवाज़ आएगी। जैसे हम एक्सीलेटर लेंगे सबसे ज़्यादा आवाज़ करेगी, और एक्सीलेटर छोड़ देंगे तो वो आवाज़ कम हो जाएगी और ये आवाज़ बंद नहीं होगी। तो ये पार्ट आपको चेंज करवा देना है, तो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।